तो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। देख सकते हो करतार कंपनी ने अपना ट्रैक्टर निकाला है 4x4 और ये है 5936। देख सकते हो वेट लगे हुए हैं, बहुत ही बेहतरीन। फाइबर भी देखो, और मेरे ख्याल से लोहे वाली फाइबर है, कुछ ऐसा लग रहा है मेरे को। 4 सिलेंडर में बहुत ही बेहतरीन।